Realme C51 इस फ़ोन पर अगर रैम को इंक्रीज़ करना है तो कैसे आपको करना होगा। इस फ़ोन पर रैम को इंक्रीज़ करने के लिए ओपन करना होगा सेटिंग्स पर आपको मिलेगा अबाउट फ़ोन पर मिलेगा आपको रैम ऑप्शन पर आपको मिल जाएगा रैम को इंक्रीज़ करने का ऑप्शंस। अगर 1 GB इंक्रीज़ करना है तो 1 GB को सिलेक्ट करना होगा। अगर 2 GB इंक्रीज़ करना है 2 GB सिलेक्ट करना होगा। अगर 4 GB इंक्रीज़ करना है 4 GB को सिलेक्ट करके आपको बैक करना होगा। अगर आप बैक करेंगे तो एक ऑप्शंस रहेगा बैक करेंगे तो आपको करना होगा रिस्टार्ट नाउ। और रिस्टार्ट नाउ करने से आपका सेट पर जो रैम है वो इंक्रीज़ हो जाएगा। अगर आप 2 GB को सिलेक्ट करेंगे तो रोम से 2 GB कम हो जाएगा और आपका सेट पर जो रैम है वो रैम इंक्रीज़ हो जाएगा। रैम बढ़ जाएगा लेकिन रोम कम हो जाएगा। रोम 2 GB कम हो जाएगा और रैम 2 GB इंक्रीज़ हो जाएगा। इस प्रकार रैम को आप इंक्रीज़ कर पाएंगे। थैंक यू। देखिए सेटिंग्स ओपन होने के बाद सेटिंग्स पर मिल जाएगा अबाउट फ़ोन पर आपको मिलेगा रैम। देखिए रैम ऑन है, 2 GB रैम ऑन है, ठीक है। अगर आपको 4 GB करना है तो 4 GB को ऑन करके आपको बैक करना होगा और रिस्टार्ट नाउ करना होगा। फिर से रैम 4 GB इंक्रीज़ हो जाएगा। इस प्रकार आप रैम को इंक्रीज़ कर पाएंगे। थैंक यू।